आज चोर मेरी गाड़ी को चोरी करके ले गया है। आज उनके गाड़ियों का पापड़े बनेगा। आ जाओ देखते हैं इसमें से कौन सी गाड़ी चोरी की लगती है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। इस गाड़ी का तो पापड़ी बन गया।